مثلا ماذا يعني ماذا هنا إذا كان الفرن وتقولها إذا إيسري لا لا زي سايب الله मैं सही बोल रहा है घर से बुला गया मैं नहीं बोल रहा अरे ताकि जानता है देखो अब इसके पास बहाना हो गया हमको बोलने के लिए हमको सलाम बोलते थे ना कि दोस्त के मतलब लड़की आ गई तो दोस्त को छोड़ा अब इसके बाद बोलने का मौका हो गया दोस्त बना के रखते तो मेरे अरे मेरे दोस्त है वो सामने हम देखेंगे क्या तुम देख ले अभी तक हम भी नहीं देखे तुम कैसे देख लेगा दोनों लेकिन हम भी नहीं देखे तुम कैसे देख लेगा मैं हम लोग का कहना था अब यहाँ नहीं देना है वहाँ गए नहीं देना यहाँ जाग लो कहाँ जाग लो अरे भाई आईडी मिल लो हम मैसेज कर लियो कहानी बताओ तो और इंटरेस्टिंग सुनाइए मैं सोचा था हम सुन मैंने ब्लॉग मार दो मैंने हाँ फिर तो एक दिन के बाद कर लो हमारी ये ऐसे होता है ऐसे ही होता